अरे ये क्या, मैं इस दीवार पर चल नहीं पा रहा हूँ, किसी की मदद मांगता हूँ। बचाओ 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 मुझे। अरे ये तो मेरे चिंटू की आवाज लगती है, लगता है मेरा चिंटू बेटा किसी मुसीबत में है। मैं जाकर देखता हूँ। बचाओ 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 मुझे। हे भगवान, मुझे बचाने के लिए किसी मसीहा को भेज दे प्लीज भगवान। लगता है मेरा चिंटू बेटा बहुत मुसीबत में है। मैं जाकर देखता हूँ और अपने साथ गद्दे को भी ले जाता हूँ। चिंटू बेटा तुम टेंशन मत लो, मैं आ गया हूँ ना। पापा मुझे जल्दी से इस दीवार से नीचे उतारो। बेटे तू सही से नीचे कूद जा। मैंने नीचे जमीन पर गद्दा बिछा दिया है। पापा मैं नीचे आ गया। बेटे तुझे चोट तो नहीं लगी? नहीं पापा मुझे चोट नहीं लगी। दोस्तों इस टॉमी ने समझदारी दिखाकर अपने बेटे को बचाया, इसीलिए वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना।